अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अतार अब्बास। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अतर टेक वर्ल्ड। दोस्तों, टाइटल तो आपने देख लिया होगा। ये सेपरेट एसी है, इंडोर साउंड कर रहा है और आवाज़ आ रही है तो बहुत ज़्यादा साउंड करता है। जब हम इसको ऑन करते हैं तो इसे चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है कि ये साउंड किस वजह से आता है। चलें बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं काम की तरफ। इंडोर को जो फ्रंट कवर है इसको ओपन कर लेते हैं। इंडोर का फ्रंट कवर ओपन कर लिया है। इसके ब्लोअर के अंदर जो ये जो प्ले आपको दिख रही है ये प्ले नहीं होनी चाहिए, जिसकी वजह से साउंड कर रहा था। ये इंडोर के ब्लोअर मोटर है। ये ब्लोअर मोटर की जो शाफ्ट है और ब्लोअर आपस में कनेक्ट किए हुए हैं। यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है नीचे, उसको खोल के मोटर को अलग कर लेते हैं, मोटर को बाहर निकाल लेते हैं। ब्लोअर मोटर की जो रबड़ है वो लूज़ हो चुकी है, जिसकी वजह से जो ना साउंड कर रहा था। तो ये नई रबड़ भी चेंज हो सकती है। अब इमरजेंसी की सूरत में अब हम लोग क्या करेंगे, इसकी पैकिंग लगाएंगे। तो फ्रंट साइड और बैक साइड पे दोनों रबड़ें जो ना वो लूज़ हो चुकी हैं। इस तरह अपने कार्टन या गत्ता ले लेना, कटिंग करके, और इस तरह अपने रबड़ के साइज़ के मुताबिक ही कटिंग करना है। कटिंग करके और इस तरह मतलब कि मोटर के बाहर की तरफ से घुमा के ऊपर आपने रबड़ बढ़ा देना अच्छी तरीके से। ये फ्रंट साइड की लगा दी है पैकिंग हमने, और ये बैक साइड की पैकिंग हमने लगा दी है। तो इस तरह पैकिंग लगाने से अब मोटर को हम लोग फिक्स कर लेते हैं। इमरजेंसी की सूरत पे साउंड बंद करने का ये एक ही तरीका है। फ्लोर की एडजस्टमेंट करके इसका जो स्क्रू नट है उसको टाइट कर लेते हैं। फ्लोर की एडजस्टमेंट होगी, इसको आपने हाथ के साथ से चला कर चेक कर लेना है कहीं से टच तो नहीं हो रहा। दोनों साइडों पे चेक कर लिया है, कहीं टच नहीं हो रहा। अब इसका जो ट्रेन कवर है वो लगा लेते हैं और उसके बाद फ्रंट कवर लगाते हैं। फिर एसी को ऑन कर लेते हैं। एसी को अब ऑन कर लेते हैं, देखते हैं कि साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। एसी ऑन हो चुका है, साउंड नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि बिल्कुल हमारी पैकिंग जो है वो कामयाब हो गई है। जी दोस्तों, उम्मीद है कि ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगर हमारे चैनल पे आप न्यू है तो काइंडली रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो आने वाली आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल सके। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।